आसुची पाणीपाग को नहीं वर्तमान बड़ अपडेट आउ एक लघुचाप आसंता 4 दिन प्रबल बर्षिब सबू जिला रही सतर्क सूचना। तेज पूर्व आम चैनल को सब्सक्राइब करनी पूरा अपडेट देखापी। तेबे शनिवार बंगोपसागर घूर्णिबलय सृष्टि होइथिबारु यहा आसंता 4 दिन पर्यंत राज्यर विभिन्न स्थान में वर्षा करिवार संभावना रही। यह आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षरु कहा जायछि। शुक्रवार दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु प्रभाव में राज्यर विभिन्न अंचल में वर्षा होइछि एवं शनिवार मध्य भुवनेश्वर कटक आखपाख अंचल में प्रबल वर्षा होइछि। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर और ओडिशा उपकूल में जुलाई 15 सुधा लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होबार संभावना रही। उत्तर पूर्व बंगोपसागर में लघुचाप सृष्टि होई आसंता 18 कि 19 तारिख बेलू अवपातर रूप नेबा 20 तारिख संध्यारे अर्थात उत्तर ओडिशार उपकूल अतिक्रम करिवो। फल 21 पर्यंत उत्तर पश्चिम और उपकूल जिलागुड़िक प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार रही संभावना। यह शुक्रवार सोर परिवेश जलवायु केन्द्र शरद साहू सूचना देइछन्ति। आसंता 24 घंटा मध्य मालकानगिरी, नवरंगपुर, कोरापुट, रायगड़ा, गजपति, गंजाम, मयूरभंज और केन्दुझर जिलार गोटे दुईटी स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा हो पारे। तेणु एसआरसी सत्यव्रत साहू संपृक्त जिला को सतर्क रहा निर्देश देइछन्ति। सेपरि बाहुड़ा अर्थात 15 तारिख दिन कंधमाल, गंजाम, गजपति समेत 8टी जिले में प्रबल वर्षा नहीं आकलन कर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। वर्तमान समय मौसुमी आसी जाइए यार प्रभाव में चारिआडे वर्षा होची एवं आउ एक लघुचाप जो आसूची ता प्रभाव में वर्तमान आगामी 4 दिन पर्यंत राज्य में बहु स्थान में प्रबल वर्षार संभावना रही। तेणु आपण अंचल जो पाणीपाग अपडेट जानापी चाहते आम सहित जोड़ी रही था। आपंकर मतामत जनातु से पर्यंत मुझे नमस्कार।